575 महिंद्रा, देख लीजिएगा जी, ये 575 महिंद्रा का। तो ये कल्टीवेटर ज़मीन के अंदर धसे हुए हैं, देखिए। और अपन इनको चलाएंगे तीसरे के लो में, छोटा वाला इसको चलाएंगे अपन तीसरे के लो में, और फुल कल्टीवेटर दबा के खेत में। और आपको सुना रहा महिंद्रा का साउंड। महिंद्रा 575, महिंद्रा तो महिंद्रा ही है।